अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल चाल है? ठीक हो, खैरियत है जी। अलहमदुलिल्लाह नवा सीजन शुरू होने लगा है जी। तो नवे सीजन तो पहले तैयारी कर रहे हैं, पैकिंग वाली मशीन की या रिपेयर वगैरह बैरिंग वगैरह ग्रीस वगैरह पूरी कर रहे हैं जी। उस तो बाद एक दो दिन बाद अपनी बहारिया मक्की की जी धड़ पई है ना जी, वो असीं फैसला किया कि जी अपने जानवरों वास्ते रखी सी वो पैक करके अगे जो कस्टमर डिमांड कर रहे हैं उन्होंने सप्लाई दे दी है। अपने जानवरों वास्ते एक दो दिन तो बाद मौसमी मक्की की जी क्रशिंग होएगी वो डंप कर लाँगे तो इस्तेमाल होता रहेगा। बहुत शुक्रिया।